हेलो दोस्तों, एसके इलेक्ट्रॉनिक्स में आपका स्वागत है। दोस्तों कैसे हो आप? आशा करता हूँ बहुत अच्छे होंगे। दोस्तों रामसंस का मेरे पास होम थिएटर आया है रिपेयर होने के लिए। इसमें जो प्रॉब्लम है बेस भी और लेफ़्ट और राइट दोनों साइड के स्पीकर भी उनमें फटी फटी आवाज़ आ रही है, चाहे मंदी कर लो चाहे तेज़ कर लो। तो कस्टमर ने पेच वेच खोल के लेके आया है मेरे पास। चलो कोई बात नहीं, वो तो चल जाएगा। तो देख लीजिए, इसका कुछ मॉडल नंबर तो है नहीं, रामसंस लिखा हुआ है और इसमें बोर्ड नॉर्मली 20-30 वाला लगा हुआ है। तो ऐसी प्रॉब्लम किस वजह से है, पहले मैं ऑन करके दिखा देता हूँ। मैंने यहाँ पे ऑन किया सेट को, ठीक है। अभी मैं इसे ब्लूटूथ मोड पे जाता हूँ। तो देखिए एफ एम मोड पे है, मैं इस ब्लूटूथ मोड पे जाता हूँ। अभी मोड चेंज करता हूँ इसका। तो मैंने यहाँ पे मोड चेंज किया इसका। तो देखिए ब्लूटूथ मोड पे आ चुका है दोस्तों, ठीक है। अभी मैं इसको यहाँ पे कनेक्ट करता हूँ, मोबाइल फ़ोन से कनेक्ट करता हूँ, इसमें कोई भी सॉन्ग प्ले करता हूँ। ठीक कर दिया। अभी देखिए दोस्तों, आपको बेस की आवाज़ यहाँ पे नहीं आएगी। क्यों नहीं आएगी? क्योंकि बेस की आवाज़ उसमें माइक में इतनी जल्दी नहीं सुनाई देगी, क्योंकि वो सिर्फ बुम होती है, ठीक है। अभी मैं ज़रा सैटेलाइट यानी कि साइड का स्पीकर बजा के दिखाता हूँ। साइड के स्पीकर में आप चेक के लिए बड़ा भी लगा सकते हो, छोटा लगा सकते हो। तो मैं यहाँ पे दोस्तों बड़ा चेक करता हूँ। तो एक बीच वाली में लगा देना है, एक साइड वाली में ग्राउंड में लगा देना है, जो इसकी निगेटिव होती है, स्पीकर निगेटिव। तो इस साइड तो देखिए ये नहीं चल रहा, दूसरी साइड लगाता हूँ मैं ज़रा, और देखना। तो दोस्तों देखिए मैंने लगाई, कितनी गंदी आवाज़ आ रही है, देखिए कितनी फटी फटी आवाज़ आ रही है, बहुत ही बेकार। तो इसकी दोनों साइड पे अभी मैं पहले सीधा आईसी पे चेक करके दिखाऊंगा आपको, जो आपको बिल्कुल अच्छे से पता लग जाए। ये मैं ज़रा सेट करता हूँ इसको, कैमरे को सेट करता हूँ पहले। देखिए दोस्तों मैंने कैमरा सेट किया। अब देखना दोस्तों, स्पीकर का एक वायर हमने ग्राउंड पे लगाया, यानी कि ट्रांसफार्मर के 0 पॉइंट पे यानी बीच वाले पॉइंट पे, और यहाँ आईसी की पिन नंबर 4 पे, पहली पे, ठीक है। और फिर दूसरी की आईसी पिन नंबर 4 पे, देखिए क्या साउंड है। और फिर पिन नंबर 4 पे तीसरी आईसी पे, ठीक है। देखिए दूसरी पे तो लगा के दिखा दे, पहली पे देख ली, वो तो बेस की है इसलिए सुनाई नहीं देगा। तो देखिए दोनों आईसी पे भी ऐसी आ रहा है और बेस भी उसमें फटी फटी आ रही है। अब दोस्तों इसका रीज़न क्या हो सकता है? सबसे पहले आपको इसका रीज़न जानना होगा। रीज़न क्या? सबसे पहले आपको क्या करना होगा ऐसी कंडीशन में, यहाँ पे देख लेना कोई प्रिंट वगैरह तो नहीं फट रहा है। प्रिंट तो नहीं फट रहा है दोस्तों इसमें। अब इसमें काउंट करना है दोस्तों, 1 2 3 4 5। देखिए नीचे से काउंट कर लीजिए, ऊपर से काउंट कर लीजिए, पर आपके समझ में आना चाहिए। हमने यहाँ पे पाँचों के पाँचों पिन काउंट करी है, 1 2 3 4 5। तो यहाँ पे सॉन्ग को बंद करता हूँ मैं, इसे एक तरफ करता हूँ अभी, ठीक है। अब हमें सबसे पहला स्टेप इसमें क्या करना है, हमें वोल्टेज चेक करनी है। वोल्टेज कहाँ चेक करनी है? मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट पे लगाइए, मल्टीमीटर को डीसी वोल्ट पे लगाइए रेंज पे, और 20 वोल्ट पे लगा लीजिए, ठीक है। यहाँ पे 2 कैपेसिटर होते हैं इसमें, बड़े बड़े मेन वाले। तो आईसी तक और मेन कैपेसिटर तक, इन तक वोल्टेज चेक करनी पड़ेगी। यहाँ आईसी पे कौन सी चेक करनी होती है? पिन नंबर 3 पे और 5 पे, ठीक है। ग्राउंड से पिन नंबर 3 पे और 5 पे। इसमें पिन ऐसे होती हैं, 3 आगे 2 पीछे, ठीक है। तो इस तरह से काउंट करनी है। तो पहले सबसे बड़े 2 कैपेसिटर की पिनों पे वोल्टेज चेक करेंगे इनकी, ठीक है। कम से कम 12-12 वोल्टेज तो आनी चाहिए, ऊपर से 17-18 भी आए कोई दिक्कत नहीं है। तो पहले कैपेसिटर पे चेक करते हैं, देखिए 16.40 आ रही है। दूसरे पे चेक करते हैं, देखिए 16 पॉइंट कुछ आ रही है। तो एक प्रोब ग्राउंड पर रख लेते हैं, फिर अगले पहले पे चेक करते हैं, फिर दूसरे पे देखिए 16 पॉइंट, देखिए -16 पॉइंट। तो यानी कि दोनों कैपेसिटर पे वोल्टेज करीब करीब सेम से आ रही है, देखिए, ठीक है। तो इसका मतलब क्या है? वोल्टेज हमारे बराबर। अब जरा आईसी पे चेक करते हैं, पिन नंबर 3 पे और पिन नंबर 4 पे, देखिए माइनस वोल्टेज भी आ रही है और प्लस वोल्टेज भी आ रही है। फिर दूसरी आईसी पे चेक करते हैं, देखिए आईसी पे कौन सी चेक करनी है? जैसे पिन नंबर 3 पे और पिन नंबर 5 पे एक आपको प्रोब ग्राउंड पे लगी रहने देनी है, जैसे मैं कर रहा हूँ चेक। तो आईसी तक भी वोल्टेज प्रॉपर जा रही है, बड़े कैपेसिटर तक भी वोल्टेज आ रही है, फिर भी ये सेट नहीं चल रहा, इस मतलब इस तरह से फट रही है आवाज़। क्या रीज़न है वो देखेंगे ज़रा। तो दोस्तों मैं आपको बताना चाहता हूँ, जब अगर आपकी ऐसी प्रॉब्लम आती है, आपने आईसी चेक कर ली, वो हाँ आईसी तक आपने करंट चेक कर लिया है और मेन कैपेसिटर तक आपका करंट बिल्कुल बढ़िया तरीके से आ रहा है, और आपका करंट भी इक्वल आ रहा है, यानी कि बिल्कुल बराबर से ही आ रहा है, और आपकी करंट में कोई समस्या नहीं है।
और कोई आपका प्रिंट भी नहीं फट रहा है, तो यहाँ पे कोई भी प्रिंट नहीं फट रहा है भाई, एक आईसी का फट लेता, दो का फट लिया मान लिया, तो तीनों का थोड़ी फट जाएगा। तो दोस्तों ऐसी कंडीशन में क्या होता है, आपकी आईसी ही ख़राब होती है। ठीक है, अब समझिए ना, जब आपका करंट पूरा आ रहा हो, जब भी आपकी आईसी तक पूरा वोल्टेज जा रही हो, और जब भी आपकी आवाज़ फट रही हो आवाज़ बढ़ाने पे या ऐसे ही, तो उस कंडीशन में क्या होता है, आपकी आईसी ख़राब हो जाती है। तो सबसे पहले मैं क्या करूँगा, आपको 2 ही आईसी चेंज करके दिखाऊंगा, तीसरी आईसी चेंज नहीं करूँगा अभी, है ना, मतलब समझ रहे हैं। 2 आईसी चेंज करके आपको दिखाता हूँ और तीसरी आईसी पे आवाज़ दिखाता हूँ, और फिर सेकंड आवाज़ आईसी पे आवाज़ दिखाऊँगा। तो डिसोल्डिंग वायर से जल्दी से हम इसकी वायर यहाँ पे इसकी सोल्डिंग हटा लेंगे आईसी की, और फिर आपको ज़रा दिखाएंगे कि हमने जो आईसी चेंज की उसकी आवाज़ कैसी है, और जो इसमें आईसी ख़राब पड़ी है उसकी आवाज़ कैसी है। तो हम यहाँ पे सिर्फ अभी 2 आईसी चेंज करेंगे, एक बेस वाली और एक सेंटर वाली। जो हमारी यहाँ पे आईसी नंबर 1 है उसे हम अभी चेंज नहीं करेंगे, वो दिखाने के लिए कि आपको इस पर आवाज़ कैसी रहती है, मतलब ये आईसी का ही फॉल्ट था, किस चीज़ का फॉल्ट था। तो जल्दी जल्दी मैंने फास्ट फॉरवर्ड इसलिए किया वीडियो को, आपका समय वेस्ट ना हो, आपका समय बहुत ज़्यादा कीमती है दोस्तों, और दोस्तों कुछ सीखना है तो समय देना पड़ता है। दोस्तों हमारे चैनल पर नए तो सब्सक्राइब कर सकते हैं, आपने कर रखा तो बहुत अच्छी बात है, साथ में बेल आइकन को प्रेस कर लेना, जिससे आपको रोज़ एक वीडियो का नोटिफिकेशन मिलता रहे। ये 20-30 आईसी है, सभी को पता है इसमें 20-30 आईसी और 20-50 आईसी आप लगा सकते हैं। 20-30 आईसी और 20-50 आईसी एक ही होती है, बस वाटेज में डिफरेंस होता है। आपकी 20-50 थोड़ी वाट ज़्यादा होती है, 30 से 35 या 40 वाट भी हो जाती हैं, और ये आपकी 19 से 20-25 वाट भी हो जाती हैं। लोकल ओरिजिनल के ऊपर डिपेंड करता है, वो मैंने वीडियो बना रखी है, जाके हमारे चैनल पर देख सकते हो। तो दोनों आईसी हमने यहाँ पे ऐसे रख दी हैं। ऐसे रखने के बाद इसमें हल्का सा हीट कंपाउंडर लगा लेना है, हीट कंपाउंड जो आता है वाइट कलर का पेज कसने से पहले, तो मैं वो अभी लगा लेता हूँ। हल्का सा लगाना, ज़्यादा नहीं, क्योंकि ज़्यादा फजीता करना भी बेकार है। इनके पीछे हल्का हल्का सा रख दीजिए, जब आप पेज कसोगे अपने आप वो फैल जाएगा, बिल्कुल सेट हो जाएगा मामला। ठीक है, तो दोस्तों तो दोनों आईसी के पीछे हमने हीट कंपाउंड, ये हमने क्यों लगाते हैं दोस्तों, जिससे कि हमारे हीट सिंक से कोई भी इसमें लीकेज हो, मतलब हमारा जो इसमें ट्रांजिस्टर हो, आईसी हो, मॉसफेट हो, आईजीबीटी हो, थोड़ा सा भी कहीं से उठा रहता है तो उसकी दरार को भर जाती है, और वो हीट अब्जॉर्ब करती है हमारी हीट सिंक, जो हमारी इसकी हीट उत्पन्न होती है इसमें वर्क करने के बाद। तो इसकी जल्दी से हम अब सोल्डिंग कर लेते हैं, और फिर फाइनली आपको चेक कराएंगे, यानी कि जो हमारे आईसी डाली उसकी वॉइस, और आईसी जो इसमें ऑलरेडी एक ख़राब है यानी कि डली हुई है उसकी वॉइस। तो आपने देख ली, मैंने शुरू की यहाँ पे 2 आईसी डाली, तो जो एक हमारी एक आईसी थी वो हमने नहीं डाली है। अभी मार्किंग करके दिखाऊंगा दोस्तों ख़राब आईसी, वैसे तो आप देख रहे हैं वीडियो को बिल्कुल लाइव, अभी ज़रा चेक करके दिखाता हूँ आपको। तो मैं यहाँ पे सेट को ऑन करूँगा, और मैं इसको अभी कनेक्ट करने की कोशिश करूँगा, और फिर अब मैं ज़रा आपको दिखाऊँगा। ठीक है दोस्तों, क्या होता है ऐसी कंडीशन में हमारे सामने फंस जाती है कि तीनों ही आईसी एक साथ ख़राब हो जाती हैं। तीनों आईसी कब ख़राब होती हैं, जब कस्टमर उसमें छेड़खानी करके लाता है, अन्यथा ऐसे ख़राब नहीं होती। ज़्यादातर 1 या 2 हो जाती हैं, तीनों आईसी कभी ख़राब नहीं होती हैं एकदम से। अगर किसी % सपोज करो 1% हो भी गई, तो दोस्तों आपको इस तरह से चेक करनी है। पहले आपको वोल्टेज, अगर वोल्टेज नहीं आती तो आपको डायोड चेक करने हैं, अगर डायोड भी ठीक है तो आपको ट्रांसफार्मर में चेक करनी हो, ट्रांसफार्मर से ही फॉल्ट आ जाता है। ऐसा होता है कोई सी एक वायर में ब्रेक हो, उसमें लाइन ना आ रही हो, उसकी वजह से समस्या बन जाती है। तो हमने यहाँ पे सेट को ऑन किया, और ऑन करने के बाद उसके मोड चेंज किए। पहले FM मोड पे आता है, फिर ऑक्स मोड पे आता है, और फिर आपका ब्लूटूथ मोड पे। तो दोस्तों यहाँ पे एक प्रिंट में मुझे थोड़ी सी प्रॉब्लम लग रही है, पर दिक्कत है नहीं, पर दिक्कत बन जाएगी बाद में, और दिक्कत ना बने इस तरह से कस्टमर का काम करो। मैं उस पर थोड़ा सोल्डिंग कर लेता हूँ। दोस्तों अगर आप अब कमेंट में ये कहोगे कि आपने इस प्रिंट को पहले जोड़ देना था और आपका काम हो जाता, तो मैं अभी वो आपको बिल्कुल रियल दिखाऊंगा कि जो मैंने आईसी डाली उसकी वॉइस, और जो इसमें ऑलरेडी आईसी ख़राब है उसकी वॉइस। देखिए ख़राब आईसी इधर है आपके उल्टा हाथ पे, और सीधा हाथ पे सही आईसी है। तो अभी देखिए दोस्तों ये बेस वाली पे, और जो अभी मिड यानी साइड में जो सैटेलाइट स्पीकर लगे होते हैं उसकी देखिए ये आवाज़ है ये। ठीक है, अब ख़राब आईसी देखिए, पहले सही की देख लीजिए अच्छे से। अभी ख़राब आईसी की आवाज़ दिखाएंगे,
देखिए सही आईसी की आवाज़ है ये बिल्कुल, ठीक है। अब ख़राब आईसी देखिए कितनी गंदी आवाज़ आ रही है। तो दोस्तों ख़राब आईसी की आवाज़ आपने देख ली, यानी कि इस कंडीशन में हमारी आईसी ख़राब होती है, ठीक है। जो नए नए मैकेनिक हैं वो इस वीडियो को फुल वॉच करें, अभी और चीज़ बताई जाएंगी। देखिए दोस्तों देख लिया आपने। अब दोबारा से थोड़ा सॉन्ग को चेंज करता हूँ और थोड़ा अच्छे से अभी दिखाता हूँ, फिर दोबारा से आपके अच्छे समझ में आ जाए। क्योंकि दोस्तों वीडियो तब तक समझ में ना आए जब तक देखने का कोई बेनिफिट नहीं है। आप समझो अच्छे से, आपके समझ में आना चाहिए। और फिर भी नहीं आता तो कमेंट मुझे ज़रूर करें। मुझे हर एक वीडियो में यार कमेंट जरूर चाहिए आपकी अच्छी अच्छी, जब मैं आपको वीडियो बनाने के लिए आगे बढ़ता रहूँगा। उसमें मैं सिखाता रहूँगा, हमेशा आपके साथ रहूँगा। देखिए ख़राब आईसी, वहाँ पे मैं सही आईसी, तो ये डिफरेंस है दोस्तों। आपने देख लिया ख़राब आईसी में। अब तो क्या करना है हमें, ये जो ख़राब आईसी है इसको भी जल्दी से अब चेंज कर लेना है और हम फिर आपको इसको फाइनल दिखाएंगे। देखिए साउंड आपने देख लिया दोस्तों ख़राब आईसी का और सही आईसी का। क्योंकि दोस्तों टेस्टिंग कराना बहुत ही ज़रूरी है दोस्तों। बहुत से क्या करते हैं 1 सेकंड के लिए टेस्टिंग कराते हैं और वो चले जाते हैं फेक वीडियो बनाए। दोस्तों हमारा काम वीडियो फेक बनाने का नहीं है, ठीक है। पूर्ण रूप से चेक हो गया, कोई दिक्कत नहीं है, चल रहा है बढ़िया, कोई दिक्कत नहीं है। 1-2 मिनट चला के भी चेक करना चाहिए भाई, ऐसा नहीं ठीक कर रहा है कस्टमर उठा के दे दिया, ऐसा नहीं होता है। 1-2 मिनट उसको चेक करो, फॉल्ट वही तो नहीं आ रहा है। तो इस आईसी को चेंज कर लेते हैं जल्दी से और फिर ज़रा आपको दिखाते हैं। दोस्तों हीट कंपाउंड आपको अवश्य लगाना, अगर आपके पास नहीं अवेलेबल है तो आईसी को अच्छे से कस दीजिए, कोई दिक्कत नहीं। और जब आप आईसी कसो तो एक चीज़ आ जाए, आईसी अपनी जगह से हिले ना, अगर हिलते हैं पिन शॉर्ट हो जाएंगे। तो अब सही आईसी की वॉइस देख लीजिए यहाँ पे दोस्तों, देखिए ठीक है। और जो अब तो हमारी सभी आईसी सही हैं इसमें, देखिए देखिए दोस्तों सभी आईसी क्लियर है, ये भी आ रही है। तो दोस्तों हमारी इस पर अच्छी वॉइस आ चुकी है, ठीक है। तो सिर्फ दोस्तों हमारा ये आईसी का फॉल्ट था, इस वजह से हमारी प्रॉब्लम आ रही थी बेस में भी और उसमें भी है फटी फटी आवाज़ की समस्या। तो आई होप आपको दोस्तों वीडियो अच्छे तो लाइक करना, अपने दोस्तों में शेयर करना। आज के लिए दोस्तों मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में, तब तक के लिए जय हिंद, वंदे मातरम। दोस्तों आपका दिन शुभ हो, मेरा भी दिन शुभ हो। दोस्तों जो मेरे दर्शक देख रहे हैं प्लीज़ वीडियो को लाइक ज़रूर करना।